ये स्टार्ट हो गया। एक मिनट आओ। अरे तो मैं ऑटो में बनाऊं इसको इस वाले में लीकेज है दोस्त यहाँ पर। देखता हूँ, चेक करता हूँ। ये कट जाएगा मुझे। गैस बात आ गया। जा सो गया। ये है लाइटर रेड ढूंढ रहा है। लीकेज 24 दोस्तों मिला हुआ है, कल ही ढूंढ के रख लिए। बहुत मेहनत लगती है एसी बनाने में। लीकेज इसमें ये वाला जो पत्ती है इसमें लेके तो थोड़ा इसको तोड़ना पड़ेगा। अगर इसको तोड़ देंगे तो दिखेगा। ऐसा तोड़ेंगे तो जल जाएगा। इसी में एकदम बारीक हो। भैया इधर आओ। अभी इसको स्टार्ट करते हैं। सोल्डिंग करना पड़ेगा ज्वाइंट। हाँ रहने दो। इससे उठा के ऐसे भी नहीं हो गया। पंखा से शुरू कर।
अरे ओका देखावे के है न देखाए तो कहे कि बनैबे नहीं किए हैं। बहुत संख्या कस्टमर है।
मेरा बदमाश अभी तक जग रहा है। अब बोल रहा नीचे रख दो, अरे थोड़ा खेली खेली कर ले। पापा हाँ नाचो, हाँ नाचो। गाना गाना लगा मम्मा गाना। हाँ चुन्नी में भाई चुन्नी में लगा। चुन्नी इसमें लगेगा। नाचो नाचो नाचो। ये भी बहुत मस्ती कर रहा है। हाँ तू नहीं दूर के नहीं नहीं नहीं
ये नाचेगा। हाँ नाच रहा। तो ठीक है दोस्तों, अभी मैं उसको निकालूंगा, फिर जो है आपको वीडियो के माध्यम से दिखाता हूँ। वॉइस थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, ठीक है।